हेलो गाइस, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आई होप यू विल बी फाइन नाउ। तो गाइस, आज का दिन बहुत ही प्यारा है। जैसे कि आप जानते हैं कि आज बारिश हुई थी और मेरे पैर अब बहुत फ्रेश नजर आ रहे हैं और बहुत ही चहचहा रहे हैं। चलिए, तो मैं आपको क्लाउडी मौसम में दिखा देती हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आज का मौसम बहुत ही खूबसूरत था। बादल आसमान में आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारे हैं और बारिश होने के बाद आसमान का रंग भी बहुत प्यारा नज़र आ रहा है और हमारे पौधे भी बहुत ही खूबसूरत नज़र आ रहे हैं क्योंकि इनने बारिश में नहा लिया है। इनको भी व्यू आपको दिखा देते हैं। ये हमारा लेमन का पौधा है जिस पे लेमन आए हैं और साथ में ये कुछ पौधे हैं हमारे घर में जो कि बहुत ही फ्रेश नज़र आ रहे हैं बारिश की वजह से। तो चले चलते हैं पेरेंट्स के पास, वो हमें बुला रहे हैं। चहचहे के पीछे आवाज़ें तो आपको आ रही होंगी। तो हम आ गए हैं अपने पेरेंट्स के पास जो कि आज बहुत ही चहचहा रहे हैं और बहुत प्यारे लग रहे हैं। आज की वीडियो थोड़ी सी ब्लर हो जाएगी क्योंकि मुझे नज़र नहीं आ रहा कि कैमरा ब्लर है कि ठीक है। मेरा लीडर पैरेट यहाँ पे बैठा हुआ है। किसी ने कहा इस वीडियो को एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच for watching my video and do not forget to like, share and subscribe my YouTube channel.